हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय चैनल विजय ब्लॉगर। तो गाइस कहा जाता है कि ये एक घर है, अभी ये नया बन रहा है, लेकिन कुछ आवाज़ें आ रही है। मेरे दोस्त ने कहा एक बार वीडियो बना लेना, तो मैं वीडियो बना रहा हूँ। एक बार भाई कैमरा उधर करो, देखो ये घर बन रहा है अभी। तो गाइस इधर देखो ना, कैमरा पत्थर में पे भाई। तो गाइस देखो, भाई ने कहा था कि इसमें आवाज़ आती है धीरे धीरे, तो एक बार अंदर चलो ना, आप मेरे साथ आओ, पीछे पीछे हिलाओ। कुछ आवाज़ आ रही है तो वो भी देख लेते अपन। आराम से ऊपर चलना भाई। गाइस देखो लकड़ियाँ लगा रखी है, कितनी डरावनी लग रही है यहाँ पे तो यार। तो गाइस धीरे धीरे चलते ऊपर देख लो एक बार। ये लोहे का क्या बोलते को भाई, सरिया। हाँ ये सरिया लगा हुआ। नीचे देखो गाइस, पानी पानी हो रखा, लगता है बारिश है यहाँ पे। गाइस देखो, यहाँ से थोड़ा दूर यहाँ पे घर है, तो वहाँ पे घर बन रहा है। उन्होंने भी कहा था कि यहाँ पे रात के टाइम पे 12 बजे आवाज आती है। अभी क्या टाइम हो रहा है, अरे लाइट चली गई। तो गाइस अभी 9 बज गई है, अब 9 बजे आया हूँ। आज मेरा फर्स्ट ब्लॉग है, प्लीज गाइस सपोर्ट करना। तो अभी आगे और कमरे में चलते हैं भाई, आगे कमरे में चलो। क्लियर, पूरा क्लियर दिख रहा है ना? अरे सर, पड़ेगा। अरे सर मुझे बहुत डर लग रहा है। गाइड इधर लो। वो सर ये क्या ले गया, मुझे डर लग रहा है। मैं जा रहा हूँ घर पे सर। यार गाइड देखो कितना अंधेरा है, सामने करो, कुछ दिख नहीं रहा चारों तरफ। तो आगे चलता अपन, और आगे चल रहा है। यहाँ पे कोई है ही नहीं, पीछे चलते हैं। बनना दो हाथ तो बनाना। ये देखो गाइस, ये क्या आ गया यहाँ पे। उड़ेगा ना कैमरा का, उधर का। अरे आवाज कितनी, इधर ला ओए, आवाज नहीं। आगे चलते हैं। कौन है यार, थोड़ा लेना पड़ेगा। आओ ना भाई बाहर चलते हैं। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। भागो भागो। ये